यह कहानी एक बिल्ली के परिवार की है, जिसमें फ्लफी और फ्लफी के मम्मी पापा रहते हैं। सब बहुत खुश रहते हैं। एक दिन फ्लफी की मम्मी प्रेग्नेंट हो जाती हैं। सब बच्चे के आने का इंतजार करने लगते हैं, लेकिन एक दिन अचानक फ्लफी की मम्मी बेहोश हो जाती हैं। फ्लफी के पापा तुरंत एम्बुलेंस बुलाते हैं और उन्हें अस्पताल ले जाते हैं। डॉक्टर पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन बच्चा नहीं बच पाता। सारा परिवार बहुत दुखी हो जाता है। बाद में फ्लफी, उसके मम्मी पापा मिलकर उस बच्चे को दफना देते हैं। यह एक भावुक पल था, लेकिन परिवार एक दूसरे का साथ देकर इस दुख से उबरने की कोशिश करता है। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।